अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं सियालकोट बर्ड यूनियन। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको वक्त पर मिलते रहें। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं सियालकोट बर्ड यूनियन। आज हम बनाने जा रहे हैं बर्ड्स के लिए सॉफ्ट फूड विद राइस। चावलों के साथ हम सॉफ्ट फूड बनाएंगे बर्ड्स का। लास्ट वीडियो में हमने बनाया था ब्रेड के साथ। आज हम राइस के साथ बनाने जा रहे हैं सॉफ्ट फूड। इसके लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है वो हम राइस लेंगे, एक एग लेंगे, एक विटामिन ईवियान कैप्सूल लेंगे विटामिन के लिए। और जो एग हमने लिया उसका जो एग शेल होगा उसको हमने ना छोटा बड़ी कर लिया अच्छी से, क्योंकि इसके अंदर भी विटामिन होते हैं। तो इसको हम स्टार्ट करते हैं कि ये किस तरह बनेगा। चले अब हम स्टार्ट करते हैं कि ये किस तरह बनेगा और इसको बनाने का मेथड क्या है। सबसे पहले हम एग जो है उसको बना लेंगे। उसको हम बारीक करेंगे विद दी हेल्प ये हर घर में होता है। इसके ज़रिए हम इसको ना कटर कहते हैं इसे। इसके ज़रिए हम ये देखें ना, इसको कर लेंगे यूँ। ये देखें व्यूअर्स, आप देख सकते हैं विद दी हेल्प ऑफ कटर हमने ना इसको बारीक बारीक कर लिया। अब इसके अंदर हम राइस जो से हैं वो मिक्स करेंगे। राइस ले लिए और इसके अंदर हम ना हल्दी पाउडर जो सा है उसको टर्नी पाउडर को भी हम थोड़ा सा ऐड करेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा ऐड करना है इसके अंदर और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। इसके बाद अब हम इसके अंदर ना एक ईवियान विटामिन ई का कैप्सूल ऐड कर लेंगे। ये हमने इसके अंदर ऐड कर लिया और अब इसको भी वेल मिक्स कर लेंगे। अब हमने अपने सॉफ्ट फूड को अच्छे से मिक्स कर लिया। और आपको एक बात बताता चलो कि ये विंटर के लिए, इन विंटर ये बर्ड्स के लिए सबसे बेस्ट है। समर में नहीं देना क्योंकि एग गर्म होता है, उस सीज़न में आपने ये बर्ड्स को नहीं देना सॉफ्ट फूड। इन विंटर जब ये ब्रीडिंग सीज़न स्टार्ट हो बर्ड्स का, उस टाइम आपने ये बर्ड्स को देना है। ये इंशाल्लाह आपके बर्ड्स की ब्रीडिंग प्रोग्रेस भी बेस्ट करेगा और उनसे उनके बच्चों की जो हेल्थ होगी वो भी ज़्यादा इंक्रीज़ होगी। तो अब हम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख सकते हैं कि सारे बर्ड्स जो हैं वो सॉफ्ट फूड खाने के लिए आ चुके हैं। इनको सर्व कर दिया गया सॉफ्ट फूड। देखिए बर्ड्स सॉफ्ट फूड खा रहे हैं, नीचे भी आप देख सकते हैं। ये देखिए बर्ड्स सारे सॉफ्ट फूड खा रहे हैं और ऊपर भी होगो का पेड़ है, वो भी सॉफ्ट फूड खा रहा है। उसके साथ चिक्स भी हैं। आप भी अपने बर्ड्स को सॉफ्ट फूड बना के दिया करें, ये बहुत मज़े के साथ खाते हैं। ये देखें, आप देख सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि आने वाली न्यू वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।